ये देखो, ये भाइयों, ये डिलक्स बेस 6 गाड़ी है और ये पानी में डूबा हुआ था पूरा। और इसका इंजन अभी मैं निकाल के दिखा रहा हूँ आपको कि जिस तरह से ये पानी निकल रहा है इसका, ये काम करेगा कि नहीं पता नहीं, लेकिन हमको तो ये सक्सेस करना पड़ेगा। देखो किस तरह से पानी निकल रहा है, अभी बहुत ज़्यादा पानी भर गया है इसमें और हम इसको सही करने वाले हैं। देखेंगे कि हम बताएंगे फिर ये खोल के आपको कि कैसे स्टार्ट होगा ये। देखते हैं आगे क्या होगा। फ़िलहाल तो पानी ज़्यादा निकल रहा है, इतना सारा पानी निकल रहा है जो थोड़ा भी मुश्किल नहीं निकल रहा है अभी, क्योंकि हम कस्टमर को बता दिया है कि नहीं, ये क्लोज साइड खोलना पड़ेगा। और